हेलो फ्रेंड्स, कुकिंग विथ मिसेज रागनी के चैनल में आपका स्वागत है। तो आज एक नई रेसिपी लेकर मैं आई हूँ जिसका नाम है अदरक का हलवा। इसको बनाने में तो बहुत ही कम समय लगता है, लेकिन इसके इंग्रेडिएंट्स तैयार करने में अधिक समय लग जाता है और इसे खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है। इसको आप एक बार बनाकर खाइएगा तो बार बार खाने का मन करेगा। मुझे तो ये बहुत पसंद है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैं ले ली हूँ यहाँ 300 ग्राम अदरक, 50 ग्राम के करीब मखाना, 50 ग्राम के करीब काजू और 25 ग्राम के करीब किशमिश और 100 ग्राम छुहाड़ा। इसे हम सबको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे, सबको पीस लेंगे। किशमिश को नहीं पीसेंगे और काजू को 2 भागों में बांट लेंगे हम। 50 ग्राम के करीब बड़ा बादाम, 300 ग्राम गुड़। तो यहाँ मैं अदरक को अच्छे से छील ली हूँ। अब इसे मिक्सर के जार में पीस लेंगे। तो यहाँ मैं पीस ली हूँ। इसको मोटा नहीं पीसना है, बारीक पीसना है। और मैं यहाँ पे ली हूँ 500 ग्राम मावा, जिसको कि खोया भी कहते हैं। अब आप देख सकते हैं मैं सारा को पीस ली हूँ। काजू को 2 भागों में बांट ली हूँ। किशमिश को वैसे ही रखी हूँ, उसे कुछ नहीं करना है। और यहाँ बादाम को भी अच्छे से पीस ली हूँ। आप इसको थोड़ा मोटा भी पीस सकते हैं, दरदरा चलेगा। और यहाँ गुड़ को भी मैं चाकू से काट ली हूँ, अच्छे से थोड़ा टुकड़े टुकड़े में बांट ली हूँ। और यहाँ मैं ग्रेट करके ले ली हूँ नारियल। तो यहाँ 1.5 नारियल ली हूँ मैं। और यहाँ मखाना को ग्राइंडर में मतलब मिक्सर में पीस ली हूँ। थोड़ा दरदरा पीसना है, ज़्यादा महीन नहीं करना है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है, उसमें तेल ऐड कर दिए हैं। तो अब इसमें जितना तेल ऐड करेंगे उतना घी भी ऐड करेंगे। थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, घी आप चाहें तो ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन तेल भी डालना बहुत ज़रूरी है। इसमें तेल और घी का मात्रा थोड़ा अधिक रहता है तो ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैं 200 ग्राम के करीब तेल ऐड की हूँ, 200 ग्राम के करीब घी। और इसको अच्छे से गर्म करना है, तभी इसमें अदरक डालेंगे, नहीं तो फिर वो चिपकने लगेगा अदरक नीचे कढ़ाई में। हमारा तेल यहाँ गर्म हो चुका है, तो इसमें अब डालेंगे अदरक। इसको 2 मिनट भूनने के बाद इसमें डालना है हल्दी। आपके पास अगर कच्चा हल्दी हो तो वो ही डालें, लेकिन हमारे पास नहीं था, इसलिए हम यहाँ सूखा हल्दी ही डाल दे रहे हैं। तो अब इसमें हल्दी को ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ 3 बड़े चम्मच हल्दी ऐड की हूँ। अब इसको 5 मिनट तक भूनेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा भून गया है, इसमें तेल पूरा छोड़ दिया है। तो अब इसमें एक एक करके हम ड्राई फ्रूट्स को ऐड करेंगे। तो हम सबसे पहले यहाँ पे मखाना ऐड करेंगे, उसके बाद नारियल को ऐड करेंगे, बड़ा वाला बादाम को ऐड करते हैं, फिर छुहाड़ा को भी ऐड करते हैं, उसके बाद काजू को ऐड करेंगे और सबसे लास्ट में किशमिश को ऐड करेंगे। और सबको फिर अच्छे से भूंज लेंगे थोड़ी देर के लिए, 5 से 7 मिनट के लिए भूंजेंगे इसको। अब हम यहाँ पर किशमिश को ऐड कर देते हैं। लास्ट में इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि वो जल ना जाए। अब इसमें यहाँ पे गुड़ ऐड कर दे रहे हैं। गुड़ ऐड करने के ठीक 2 मिनट बाद इसमें हम दूध को ऐड करेंगे। तो हम यहाँ 1 केजी के लगभग दूध को ऐड कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा दूध को ऐड नहीं करना है, नहीं तो फिर बहुत देर तक उसको सुखाना पड़ेगा, इसलिए अपने हिसाब से ही दूध को ऐड करें। आप चाहें तो दूध की जगह पानी भी ऐड कर सकते हैं। अब हम 500 ग्राम के करीब हम खोआ को ऐड कर रहे हैं। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें, ना तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब इसको खूब अच्छे से पकाना है। तब तक पकाना है तब तक कि इसमें खूब अच्छे से घी और तेल छोड़ ना दे, तब तक के लिए इसको पकाना है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा कितना अच्छा भून चुका है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन एकदम लग रहा है। तो कितने अच्छे से पूरे तरफ घी दिख रहे हैं, तेल एकदम दिख रहे हैं। तो हमारा हलवा बनकर रेडी हो चुका है। तो अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है, आप इसे सर्व कर सकते हैं। अब इसे देखते ही मेरा मुंह में पानी आ जाता है। जब जब मैं इसे देखती हूँ मेरा मन करता है कब खा लूँ। तो आप इसे 15 से 20 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, और अगर फ्रीज है तो 1 महीना भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं हो सकता है। और जब खाने जाएं इसको, तब आप इसको गैस पे थोड़ी देर के लिए गर्म कर लें, ताकि खाने में स्वादिष्ट ज़्यादा लगे। तो हम चाहते हैं कि इस रेसिपी को आप भी ट्राई करें।
और अपने फैमिली और अपने बच्चों के साथ एंजॉय करें। और अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।